ये टेम होने वाला लवबर्ड का बच्चा इतना बड़ा हो गया। आज की दिन की शुरुआत होती है इस धूप के साथ। तो चलिए पहले इन लोग को दे देते हैं सॉफ्टवेयर, लेकिन बिल्ला तो हम लोग को परेशान करके रख दिया है। इस पार्सल में क्या आ गया, चलिए इसको खोल के देखते हैं क्या आ गया। इस पार्सल को छीड़ फाड़ के निकाल के देखता हूँ। इसमें तो मेरे बजीज के लिए ग्रेड आया है, जिससे ये लोग खा के कुछ ज्यादा ही हेल्दी हो जाएंगे। इसके अंदर की सीड कुछ ऐसी होती है। यही वो लवबर्ड के बच्चे जिनको हम लोग टेम करने वाले हैं और हैंड फीडिंग पे उठा के इन लोग को ट्रेनिंग भी देंगे, प्रैक्टिस करवाएंगे उड़ने की। बाकी मुझे कमेंट में करके बताइए ये बच्चा कौन कलर का निकलेगा लवबर्ड का। बाकी मेरे 2 नंबर और 3 नंबर जल्दी अंडा ले करने वाले हैं, क्योंकि इसकी फीमेल देखिए अंदर ही है अभी। ये मेरे बजीज भी थोड़ी थोड़ी हरकत करना स्टार्ट कर दिए हैं। चलिए देखते हैं इन लोग में कब अंडा आता है। मेरी क्रिमिनों की पेयर देखिए कितने प्यार से बैठी है, अकेले है, लेकिन इसके लिए कल मैं मेल लाऊंगा। तो इसके लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करके रखिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।